So today we will discuss about the concept of the structure of government budget, structure or the components of the government budget, in which we have studied already about the concept of budget receipts. Structure of government budget included the two terms, budget receipts and budget expenditure, and the both of these are further categorized into two parts, the revenue nature and the capital nature, out of which we have studied about already budget receipts and revenue receipts out of the budget receipts. Revenue receipts refers to the receipts which mainly do not create any kind of the liability and do not cause any reduction in the assets of the government. Then we have studied about the different forms of the revenue receipts. It was tax receipts and non-tax receipts. Types of tax were there. Then now today we will discuss about the next one part of the budget receipts, that was the capital receipts. What do you mean by the capital receipts? I told you already ki agar aap koi receipt karte hain, that will ultimately impact on your liability or asset. Now the question arises ki wo kis tarike se impact karta hai. Aapko ye yaad rakhna hai dhyan se ki jo receipt hoti hai ya to wo liability ko create kar deti hai ya wo apni assets ko reduce kar deti hai. Dono mein se ek action hoga. बट इन द केस ऑफ द रिवेन्यू नेचर दोनों में ये दोनों एक्शन नहीं होंगे. बट ऑन द ऑपोजिट साइड अगर हम कैपिटल रिसिप्ट की बात करें, देन कैपिटल रिसिप्ट ऑफ द विल इंक्लूडेड ऑल दोज रिसिप्ट्स व्हिच मे बी इंपैक्ट ऑन वन थिंग. दीज रिसिप्ट्स क्रिएट ए लाइबिलिटी फॉर द गवर्नमेंट. चाहे वो क्या करेंगी, ये रिसिप्ट क्या करेंगी, गवर्नमेंट के लिए लाइबिलिटी क्रिएट कर देंगी. Or maybe these receipts cause reduction in the assets of the government. Anything can happen. कि maybe ये receipts क्या करे, it can create the liability for the government. On the opposite side, it can cause reduction in the assets of the government. Like suppose अगर government ने receipt किया, suppose government ने loan लिए, तो loan क्या है, in future the government will have to repay it. So therefore these are the कैपिटल रिसिप्ट की जो एक लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के बाद वापिस भी देने हैं और इट हैज क्रिएटेड द लाइबिलिटी फॉर द गवर्नमेंट. ऑन द ऑपोजिट साइड अगर हम कहें कि गवर्नमेंट ने और किसी तरीके से रिसिप्ट किए, जैसे कि गवर्नमेंट ने अगर अपने किसी पब्लिक एंटरप्राइजेस के शेयर्स को सेल कर दिया, तो अल्टीमेटली इससे क्या होगा, शेयर्स आर द असेट्स ऑफ द कंपनी, गवर्नमेंट के लिए तो वो असेट्स हैं. तो देन क्या, व्हाट विल हैपन, रिसीप्ट्स तो हुई बट इट लीड टू द रिडक्शन इन द असेट्स ऑफ द गवर्नमेंट. सो कैपिटल रिसीप्ट्स वो रिसीप्ट्स होती हैं, सिंपली वो मनी रिसीप्ट हो गई गवर्नमेंट की, जो एक वक्त तो करेगी ही करेगी, इधर इट क्रिएट ए लाइबिलिटी फॉर द गवर्नमेंट और कोज ए रिडक्शन इन इट्स असेट्स. ओके, देन एज वी हैव स्टडीड अबाउट द रिवेन्यू रिसीप्ट्स, द फॉर्म्स ऑफ द revenue receipts, as well as we will also discuss about the forms of the capital receipts. What are that? See, it included the main three head: recovery of loans, then borrowings and other liabilities. After that, other receipts. The first one, recovery of loan. See, अगर हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने किसी को लोन दिया हुआ है, सपोज द सेंट्रल गवर्नमेंट हैज गिवन द लोन टू द स्टेट गवर्नमेंट इन ऑर्डर टू फेस सम काइंड ऑफ द फाइनेंशियल प्रॉब्लम, तो जब ये लोन रिकवर किए जाते हैं, अगर हम किसी को लोन देते हैं, दैट इज कंसिडर्ड एज एन असेट्स, कि वो एक टाइम पे हमें वापिस मिलने हैं, राइट. एज लाइक सिमिलर गवर्नमेंट ऑल्सो प्रोवाइड द लोन्स टू द अनदर गवर्नमेंट, तो जब इन लोन को गवर्नमेंट रिकवर करेगी, इट इज अ रिसिप्ट फॉर द गवर्नमेंट, बट इट विल आल्सो लीड टू द रिडक्शन इन द असेट्स ऑफ द गवर्नमेंट. सो द वन फीचर इज देयर दैट इट लीड्स टू द रिडक्शन इन द असेट्स ऑफ द गवर्नमेंट. सो इट इज टर्म्ड एज द कैपिटल रिसिप्ट. सेकेंड वन, बोरोविंग्स एंड अदर लाइबिलिटीज. बोरोविंग्स क्या होता है, कि जो गवर्नमेंट ने बोरो किया हुआ है,
in order to use that money anywhere, we can say कि government क्या है, जैसे कि loan है, देखिए loan के दोनों work हो गए. अगर हमने loan किसी को दिया हुआ है, that will create an assets for us. On the opposite side, if we will borrow the money, that will create a liabilities for us, right? तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, अगर आपने borrow किया, that will also be termed as a capital receipt, right? अगर government ने loan दिया हुआ है और उसको वो recover कर रहा है, that is termed as capital receipt. On the opposite side, अगर government ने borrowing की है, borrow किया money कहीं से, अब वो कहाँ कहाँ से borrow कर सकती है, it can borrow from the general public, it can borrow from the RBI, it can borrow from the out of the country also. So all the borrowings will also be treated as a capital receipts because it creates the liability for the government. Ki in future government ko kya karna hai, ise repay karna hai, the government will have to repay it. That is known as the capital receipts. The last one, other receipts. Other receipts means ki in dono ke alawa laga lo ki गवर्नमेंट ने लोन रिकवर कर लिया या बोरो कर लिया, सो मेनी अदर सोर्सेज आर देयर. जैसे कि द फर्स्ट वन मेन इज डिसइन्वेस्टमेंट. नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड इट. इन्वेस्टमेंट मींस, इन्वेस्टमेंट का मीनिंग होता है कि हम जैसे कहीं पे इन्वेस्ट कर रहे हैं पैसा, हमने किसी कंपनी के शेयर्स खरीद लिए या हमने किसी कंपनी को सेटअप किया, उसकी असेट्स में पैसा लगाया, दैट इज नोन एज इन्वेस्टमेंट. हेयर इज द ऑपोजिट कंसेप्ट, which is the disinvestment. Disinvestment means opposition. Investment में हम shares को purchase करते हैं और disinvestment में हम क्या करते हैं, shares को sell कर देते हैं. It is the opposite of the investment. So simply disinvestment arises when the government sale of its shares of public sector enterprises. Government क्या करती है, अपने shares को sell off कर देती है. किससे? पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के शेयर्स को सेल कर देती है प्राइवेट सेक्टर को. सो द सिंपली ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप इज देयर कि पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस की जो ओनरशिप है वो प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स के हाथों में चली जाती है. इट लीड टू द प्राइवेटाइजेशन. सो डिसइन्वेस्टमेंट के थ्रू भी मनी मिलेगी, नो डाउट. शेयर्स को सेल किया जाएगा तो वो असेट्स को रिड्यूस कर देगा. दैट इज ऑल्सो नोन एज द सोर्सेज ऑफ कैपिटल रिसीप्ट. So these three were the major components of the capital receipts of government budget. Now we will discuss about the second one component of the budget. That is the budget expenditure. Receipts means the money received, right? Expenditure refers to the money spent. Now the question arises, I already told you, in the government budget we are just measuring the expected receipts and expenditure. Hum actual ko measure nahi kar rahe hain, hum actual ko lekar nahi chal rahe hain, kyunki jo hamara budget hai that is related to the coming year, not to the past one year. Past year ki wo sirf performance ko show karta hai, coming year ke andar wo aapko kya batayega ki aane wale time mein kya kya expectations hai, government kitna paisa kharch karegi, government कितनी मनी रिसीव करेगी और कितना पैसा खर्च करेगी. सो नेक्स्ट वन टर्म इज देयर, दैट इज द बजट एक्सपेंडिचर. सो बजट एक्सपेंडिचर रेफर्स टू द एस्टिमेटेड एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट ड्यूरिंग द फिस्कल ईयर. फिस्कल ईयर मींस द कमिंग वन ईयर, जो गवर्नमेंट ने अपनी मॉनेटरी अपनी पॉलिसीज के अकॉर्डिंग सेटअप किया है, दैट इज नोन एज द बजट एक्सपेंडिचर, द expected expenditure we can call. Like similar we can say कि budget receipt के जैसे दो part थे, ऐसे ही budget expenditure के भी दो part हैं, revenue expenditure and capital expenditure. So we will discuss about both of these concepts also. The first one, अब now first of all you just understand कि अगर हम कोई expenditure करते हैं तो इसका इम्पैक्ट असेट्स और लाइबिलिटी पे कैसा होता है. रिसीप्ट्स का इम्पैक्ट क्या था कि या तो वो कोई लाइबिलिटी क्रिएट कर देता है या असेट्स को रिड्यूस कर देता है, दैट वाज द रिसीप्ट्स. नाउ द कंसेप्ट ऑफ एक्सपेंडिचर. एक्सपेंडिचर क्या करता है, एक्सपेंडिचर अगर हम पैसा कहीं खर्च कर रहे हैं
तो या तो वो कोई ना कोई असेट्स क्रिएट करता है या वो हमारी कोई ना कोई लाइबिलिटी को रिड्यूस कर देता है. ओके, सो हेयर सिंपली इन द केस ऑफ द रिवेन्यू एक्सपेंडिचर, आई टोल्ड यू कि रिवेन्यू नेचर की आइटम किसी भी चीज पे इम्पैक्ट नहीं करेगी, चाहे वो एक्सपेंडिचर है चाहे वो रिसिप्ट है. द सिमिलर वी कैन से रिवेन्यू एक्सपेंडिचर इज दैट एक्सपेंडिचर विच विल नॉट क्रिएट एनी काइंड ऑफ द असेट्स ऑफ द गवर्नमेंट एज वेल एज इट विल नॉट कॉज एनी रिडक्शन इन द लाइबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट. So revenue expenditure doesn't create any kind of the assets for the government as well as it doesn't cause any kind of the reduction in the liability of the government. So you just have to define these things only by showing these kinds of features ki ye expenditure kya kar raha hai aur another one expenditure kya kar raha hai. So how we will understand it ki ye kisi bhi tarike ki koi assets create nahi kar raha, like कि जैसे अब गवर्नमेंट ने क्या किया हुआ है, ओल्ड एज के पेंशन सैलरी स्कॉलरशिप दे रहा है वो, राइट. अब गवर्नमेंट के तो खर्चा हो रहा है बट उसके बदले में किसी तरीके की कोई असेट्स तो क्रिएट नहीं हो रही. ओल्ड एज लोगों को पेंशन दी जाती है, विडो पेंशन दी जाती है, कोई हैंडीकैप है उसको पेंशन दी जाती है, एनी काइंड ऑफ द फैसिलिटीज प्रोवाइडेड बाय द गवर्नमेंट दैट डू नॉट क्रिएट एनी काइंड ऑफ द असेट्स फॉर द गवर्नमेंट, राइट. ऑन द ऑपोजिट साइड It doesn't cause any kinds of the reduction in the government. कि suppose natural calamity के दौरान in the मतलब कि expenditure हो रहा है कि central government ने state government को पैसा भिजवाया during the natural calamities और वो किसी भी तरीके की कोई भी ऐसी financial liability जो है वो government की reduce नहीं करेगा in any manner. So that will also be termed as the revenue expenditure. It doesn't create any kind of the reduction in the liability of government. So in short we can call revenue expenditure refers to the estimated expenditure of the government during the period of a fiscal year which doesn't create any kind of the assets or causes a reduction in the liabilities. After that which kind of the items are there, jaise ki dekhiye दीज आर सिंपल, इसकी ज्यादा डिटेल नहीं आएगी. जैसे कि गवर्नमेंट ने कोई वेज बिल दिए, कोई इंटरेस्ट की पेमेंट्स की, सपोज उसने लोन लिया हुआ था गवर्नमेंट ने उसके ऊपर इंटरेस्ट पे किया, दैट इज ऑल्सो ए रिवेन्यू एक्सपेंडिचर जिसके बदले में कुछ नहीं मिलेगा. सब्सिडीज पे उसने कोई एक्सपेंडिचर किया, डिफेंस के मैटर डिफेंस की चीजों को परचेज किया गया, दैट इज ऑल्सो बी नोन एज द रिवेन्यू एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट. After that, next one concept is there, that is the capital expenditure. Capital कौन सा हो जाता है, ज्यादा amount वाला लंबे time के लिए. So capital expenditure of the government is that expenditure जो क्या क्या करेगा, या वो government के लिए assets को create कर देगा या वो government की liabilities को reduce कर देगा. Any kind of the work can be done. Either it creates the assets for the government or either it will cause reduction in the liability of the government. The first one concept is there, it creates assets for the government. To jo ab assets refers to ki suppose government ne kisi bhi company ke shares ko purchase kiya, any MNC we can call, that will create the assets of the government. Equity or the shares of the domestic ho gaya ya MNC ke ho gaya, purchased by the government will be termed as a creation of the assets. So वहां पर sale of था तो वो reduction हो रहा था, यहाँ पर purchases है, it leads to the creation of assets for them. Second one, maybe it caused the reduction in the liability. Government ने अपने suppose किसी borrowing को repay किया, repayment of loan will lead to the reduction in the liability of the government. It will also be treated as the capital expenditure. कि किसी भी तरीके से गवर्नमेंट ने कोई ऐसा खर्चा किया जिससे उसकी लाइबिलिटी रिड्यूस हो गई आने वाले टाइम की,
that will lead to the capital expenditure. So here in short, we can call capital expenditure refers to the estimated expenditure of the government, which may create the assets or cause a reduction in the liability during a period of fiscal year. So these were the main features of the capital expenditure. Important items of capital expenditure. देखिए अब क्या क्या हो सकता है. जैसे कि गवर्नमेंट ने लैंड एंड बिल्डिंग पे पैसा खर्च किया, इसने क्या किया, असेट्स क्रिएट कर दिए. गवर्नमेंट ने मशीनरी और इक्विपमेंट पे पैसा खर्च किया, इसने भी असेट्स क्रिएट किया. थर्ड वन, परचेजेस ऑफ शेयर्स. गवर्नमेंट ने शेयर्स परचेज किए, इट ऑल्सो क्रिएटेड द असेट्स फॉर द गवर्नमेंट. एंड फोर्थ वन, लोन्स बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट टू द स्टेट गवर्नमेंट और स्टेट कॉरपोरेशन. लोन्स दिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट को, इट ऑल्सो क्रिएट द असेट्स फॉर द गवर्नमेंट. सम लिटिल बिट अनदर आइटम्स आर देयर, दैट इज द प्लान एंड नॉन प्लान एक्सपेंडिचर. वन ऑफ द स्मॉल टर्म इज देयर एक्स्ट्रा. कि जैसे मैंने आपको बताया कि जो हमारा बजट एक्सपेंडिचर है, दैट इज इक्विवेलेंट टू द रिवेन्यू एक्सपेंडिचर प्लस कैपिटल एक्सपेंडिचर, राइट. इट कैन ऑल्सो बी क्लासिफाइड एज द प्लान एक्सपेंडिचर एंड नॉन प्लान एक्सपेंडिचर. अब क्वेश्चन अराइज होगा कि इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है, प्लान एंड नॉन प्लान में. देखिए सिंपली, प्लान एक्सपेंडिचर रेफर्स टू दैट एक्सपेंडिचर जो मेनली किस किस चीज से रिलेटेड है. देखिए से इट इन प्लान एक्सपेंडिचर डजंट रिलेटेड टू द रिवेन्यू और द कैपिटल, दैट विल रिलेट टू द पर्टिकुलर थिंग्स. कि प्लान एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंडिचर होता है जो स्पेसिफिक प्लान्स एंड जो प्रोग्राम्स हमने बनाए हैं गवर्नमेंट ने डेवलपमेंट के लिए, उस पर खर्च किया जाएगा. एज वेल एज प्लान्ड मीन्स पहले से ही एस्टिमेट किया हुआ है. सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को किसी तरह की कोई असिस्टेंस प्रोवाइड करेगी, हेल्प प्रोवाइड करेगी. इट इंक्लूड द बोथ रिवेन्यू एक्सपेंडिचर एज वेल एज कैपिटल एक्सपेंडिचर. कि रिवेन्यू कोई भी हो सकता है असिस्टेंस प्रोवाइड की, कैपिटल में कोई भी हो सकता है कि कोई कंस्ट्रक्शंस करवा दी, दैट लाइक. ऑन द ऑपोजिट साइड नॉन प्लान एक्सपेंडिचर. प्लान में तो हो गया जो प्लान्ड हो गया, भाई पर्टिकुलर प्लान्स प्रोग्राम्स पे खर्च करना है और सेंट्रल ने स्टेट को कोई असिस्टेंस प्रोवाइड करनी है. बट ऑन द ऑपोजिट साइड नॉन प्लान एक्सपेंडिचर, तो नॉन प्लान क्या हो जाएगा कि प्लान्ड को छोड़कर जितने भी एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट कर देती है ड्यूरिंग द फिस्कल ईयर, दैट इज टर्म्ड एज द नॉन प्लान एक्सपेंडिचर. कि उनको पर्टिकुलरली सेटअप नहीं किया गया है. सो ऑल द एक्सपेंडिचर्स अदर देन द प्लान एक्सपेंडिचर इज टर्म्ड एज नॉन प्लान्ड. स्पेसिफिकली वी कैन कॉल नॉन प्लान एक्सपेंडिचर इज मेनली रिलेटेड टू द रूटीन फंक्शन. कि रूटीन में गवर्नमेंट को किसी भी चीजों की जरूरत पड़ सकती है, कैसी भी इमरजेंसी आ सकती है, कुछ भी रिक्वायरमेंट हुई जिनको हम पहले से प्रॉपर एस्टिमेट नहीं करके रख सकते, दैट काइंड ऑफ. जैसे कि लो एंड डिफेंस की सर्विसेज आ गई, सब्सिडीज की, दैट काइंड ऑफ एक्सपेंडिचर इज नोन एज द नॉन प्लान एक्सपेंडिचर. सो वी कैन ऑल्सो कॉल बजट एक्सपेंडिचर इज इक्वल टू इधर इट कैन कॉल बी रिवेन्यू एक्सपेंडिचर प्लस capital expenditure, as well as it can also be called plan expenditure plus non-plan expenditure. हम दोनों तरीके से कह सकते हैं इसको. Okay, this was the total. We can see very well structure of government budget, revenue, receipt. First one budget receipt, second one budget expenditure. Then budget receipt is defined into two terms, revenue receipts and capital receipts. Similar budget expenditure, revenue expenditure and capital expenditure. Then revenue receipts, tax receipts, non-tax receipts like income tax, excise tax or fees fine. Capital receipts, recovery of loan, borrowings and other liabilities, other receipts like disinvestment. On the opposite side, budget expenditure like wage bill, interest, payment, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर में आ जाएगा. लैंड बिल्डिंग मशीनरी इक्विपमेंट लाइक कैपिटल एक्सपेंडिचर. इट कैन ऑल्सो भी कैटेगराइज लाइक प्लान एक्सपेंडिचर एंड नॉन प्लान एक्सपेंडिचर. ओके.
So structure, one more thing is there, structure can also be defined like revenue budget and capital budget. Revenue में means दोनों चीजें आ जाएंगी, revenue receipts and revenue expenditure, और capital budget में दोनों चीजें आ जाएंगी, capital receipts and capital expenditure. मतलब कि हम budget के structure को दोनों terms में study कर सकते हैं. जैसे कि हमने यहाँ पर कैसे किया कि ये budget receipt है, budget receipt and budget expenditure. We can also study like revenue budget and capital budget. रिसिप्ट में तो हमने रिवेन्यू रिसिप्ट कैपिटल रिसिप्ट में किया, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर कैपिटल एक्सपेंडिचर. अगर हम रिवेन्यू बजट को करते हैं तो उसमें रिसिप्ट्स और एक्सपेंडिचर आ जाएंगे, कैपिटल बजट को करते हैं तो उसमें रिसिप्ट्स एंड एक्सपेंडिचर आ जाएगा, सिमिलर काइंड ऑफ नेचर. ओके, दीज आर द डिफरेंसेस.